ये है वो बड़ी सी तिजोरी और ये रही उसकी चाबी। लगता है अब मेरी जिंदगी बदलने वाली है। साला यहां तो कुछ नहीं है। और अब ये क्या है? इसका तो ये खुलता क्यों नहीं है? खुलना। लगता है कुछ ज्यादा ही माल भरा है इसमें। ऐसे नहीं खुलेगा ये। क्या करूं? खुल जा यार। अब ये मेरे दिमाग पे जा रहा है, लेकिन मैं खोल के रहूंगा।